हेलो। तो फाइनली गैस अब हम अपने ट्रक को जो है हम अपने जिसमें डायनासोर है उसको अब हम लेकर चलने वाले हैं। और ये देखो, ये कितना सा प्यारा सा ट्रक है हमारा, क्यूट सा। और इसमें क्या है देखते हैं। चलो गैस, इसमें स्टीयरिंग देखते हैं कहाँ पर है। ओ गैस, यहाँ पे स्टीयरिंग भी है। ओ चलो फिर, अब मज़ा आएगा। अब चलो इसको लेकर चलते हैं जू में, और वहाँ पे हम दिखाते हैं बच्चों को किड्स। लेकिन नहीं यार, आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया। पहले आप सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को। नीचे जो रेड या काले कलर का जो बटन दिख रहा है उससे दबा दो, ताकि मैं इसको चलाने और मैं इसको आपको लेकर जाते हुए इसको दिखाऊं आगे। लेकिन उससे पहले अब यहाँ पे देखो कि हम अच्छे अच्छे टॉयस खरीद लेते हैं जिन्हें आप पसंद करते हैं। तो सबसे पहले हम अपनी कार को देखते हैं, और ये कार काफ़ी ज़्यादा क्यूट है। और अब हम इसको खोल के चलाने वाले हैं और इसको टेस्ट करते हैं कि ये कैसी चलती है। तो मेरे बच्चों देखो, ओ गाइस, ये देखो, अब ये हमारी कार जा रही है और कार मेरी यहाँ ख़त्म हो गई। चलो अब ट्रक को देखते हैं। ओ, और कहाँ है मेरा ट्रक? ओ ये रहा। ओ इसमें ट्रैक्टर है। ओ इसके अंदर ट्रक